लेकिन ठीक है, रियली जो चीज़ आप इंशाल्लाह ताला बकरी देखेंगे ना तो आपको पता चलेगा कि ये बकरी है क्या माशाल्लाह। तो भाइयों इसकी तकरीबन 1 घंटा भी वीडियो बनाते रहे तो बकरी की कम है माशाल्लाह। तो जिब्रान भाई दंद चेक कराओ, 6 दंद बकरी माशाल्लाह भाइयों, बिल्कुल सही है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बीतल गोट फैसलाबाद की जानिब से आपका मुखलिस और प्यारा दोस्त आसिफ रजा। भाइयों इंशाल्लाह ताला इस वीडियो में जबरान भाई का नंबर भी देना और शौक वाली चीजें, एक्स्ट्रा सुप्रीम क्वालिटी चीजें इंशाल्लाह ताला दिखानी है। अल्लाह ताला आपकी जिंदगी में बरकत करे। भाई जबरान पठ लेके आए माशाल्लाह, तबीयत खुश हो गई है माशाल्लाह। फर्स्ट टाइमर पठ और इतनी खूबसूरत और इतनी क्वालिटी वाली माशाल्लाह। ब्लैक बकरी भी दिखाते हैं, सारी दिखाते हैं आपको इंशाल्लाह ताला। और ये मैं शौक के लिए देखने आया अल्हम्दुलिल्लाह, पठ तबीयत खुश हो गई माशाल्लाह। जबरान भाई नंबर दो अपना। 0309 62 213। भाइयों आपको पहले भी बताया माशाल्लाह। तालीम कितनी जबरान भाई आपकी? BSc किया हुआ है आपने? माशाल्लाह BSc किया हुआ है और अल्हम्दुलिल्लाह शौक कर रहे हैं माशाल्लाह, तबीयत खुश होती है। जबरान भाई इसके दांत चेक करवाएं। 4 दांत माशाल्लाह भाइयों, आधी लाचों के जरा गुल्ले दिखाओ पठ दे भाइयों, रूह राजी कर दी माशाल्लाह पठना। भाई जबरान क्रॉस हो गई नहीं? हाँ जी, ये गब्बन है 2.5 महीने दी। 2.5 महीने दी हो गई। चड्डी लाली कन्फर्म गब्बन। ते बकरे दा पता कोई केड़ा कराना है? बकरे लाल डब्बे को हुई है, शाहकोट है, अमर गुजर। माशाल्लाह भाइयों तबीयत खुश हो गई माशाल्लाह। छड़ो जरा जबरान भाई बकरी भाइयों, देखो जरा पाठ माशाल्लाह एक्स्ट्रा क्वालिटी वाली है, जबरदस्त है माशाल्लाह, क्या बात है माशाल्लाह। जबरान भाई लाल डब्बी पठ जी अपनी वो भी दिखाओ माशाल्लाह। एक ही म्यार की 2 पट्ठे हैं माशाल्लाह। यह भी लै आओ नाल जी नागरी पठ है, भी लै आओ माशाल्लाह। भाई देखते रहे वीडियो, बहुत सुप्रीम क्वालिटी चीजें आज दिखानी आपको इंशाल्लाह जबरान भाई की माशाल्लाह माशाल्लाह। जबरान भाई ये नागरी बकरी का बताएं पहले। ये वाली नागरी बकरी गब्बन है, दूसरा महीना शुरू हो गया, निकला ही माशाल्लाह। ते बकरे केड़े को हुई है? ये लाल डब्बे को हुई है, कोई घराना भल्लू गुजर भल्लू, मैं समझ गया डिस्कोट वाले भल्लू भाई है। बकरे दिखाए हुए हैं आपको इंशाल्लाह ताला। भाई वो तबीयत खुश कर दी माशाल्लाह। बकरी को जो सींग लगा हुआ है और जो माशाल्लाह फर्स्ट टाइमर पाठ है भाई, वो पाठ है फर्स्ट टाइमर पाठ है। देखो जरा लेंथ, हाइट, क्वालिटी। आपको पता है जबरान भाई हल्की बकरी रखते नहीं माशाल्लाह, शौक वाले बंदे। दांत चेक करवाएं जबरान भाई। 6 है कि 8 है? 8 कन्नी हूं कटन लगी, कर ली माशाल्लाह। भाई वो जबरदस्त है, ये क्लास क्वालिटी वाली चीज है। तो जबरान भाई पिछले दिनों दूध था इसके नीचे, कम कर गई है। उम्मीद है इंशाल्लाह ताला बकरी निकल आई है, शुक्र है अल्लाह ताला की ज़ात दा। जबरान भाई छड्डो जरा बकरी माशाल्लाह माशाल्लाह, जबरदस्त। जबरान भाई लाल डब्बी पाट किधर चल गई? जबरान भाई मुंह किदा हो गई है, होगी धोंदी कि नहीं? हाँ छोड़ देते, दिखाओ जरा, चेक करो माशाल्लाह। बिल्कुल भाई वो दांत ये फेंक दिए इसने, काट लिया था। हाँ माशाल्लाह माशाल्लाह। एक दंद कटे है मेरे ख्याल? नहीं, दोनों काट ले, छोटे छोटे। अच्छा सही है माशाल्लाह। भाई वो 2 दांत हो गई है पट, पिछले दिनों दिखाई थी 10-15 दिन पहले, अभी दांत नहीं गिराए थे। ये भी बाकी निकल आई, दोनों इको बकरे को क्रॉस हुई हैं। अच्छा है, लाल डब्बे को। अच्छा पल्लू वाला ये भी अच्छा माशाल्लाह। भाई दूसरा महीना शुरू। इसकी माँ तो आपको दिखाई हुई है, लाल डब्बी बकरी, तरनट बकरी है माशाल्लाह जबरान भाई के घर की। तो ये उसकी बेटी है माशाल्लाह, शौक के लिए इन्होंने रखी हुई है भाई। तो अल्लाह ताला इसकी जिंदगी में माल जान में बरकत करे जबरान भाई की माशाल्लाह। अच्छी बकरी है जबरान भाई, बनो इन पाठ दोवां पट्ठा बन दो ते बकरियां होरां दा शौक कराओ सानू जेड़ा ना माशाल्लाह। भाई वो वीडियो देखते रहे माशाल्लाह। देखो जबरान भाई के पास माल हर टाइम माशाल्लाह एक सुप्रीम क्वालिटी, एग्जैक्टिव क्वालिटी माल होता है सारे ही। अल्हम्दुलिल्लाह शुक्र अल्लाह ताला की ज़ात का। जबरान भाई ये काली फड़ लिया भावें, इनू बन दो नाल माशाल्लाह। भाइयों पूरे पाकिस्तान में अच्छी बकरियां काली खड़ी हैं। मैं ये नहीं कहता कि हमारी ज़्यादा है या उसकी ज़्यादा है, लेकिन जबरान भाई बकरी तोड़ के दिखाओ ज़रा माशाल्लाह। भाइयों बकरी है कि आपकी तबीयत खुश होगी माशाल्लाह। पाकिस्तान लेवल की बकरी, काली बकरियां पिछले दिनों जो है ना, बड़ी बड़ी वीडियो आपने जुनैर भाई ने माशाल्लाह बड़ी अच्छी बकरियों की बनाई हैं। लेकिन ठीक है, रियली जो चीज़ आप इंशाल्लाह ताला बकरी देखेंगे ना तो आपको पता चलेगा कि ये बकरी है क्या माशाल्लाह। तो भाइयों इसकी तकरीबन 1 घंटा भी वीडियो बनाते रहे तो बकरी की कम है माशाल्लाह। तो जबरान भाई दंद चेक कराओ, 6 दंद बकरी माशाल्लाह भाइयों
माशाल्लाह। दलाल दंद करना हाँ, बिल्कुल सही है जबरान भाई माशाल्लाह। अल्लाह ताला ने ਤੁਹਾਨੂੰ अल्लाह ਇਹਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ बरकत करे। फर्स्ट टाइमर पाठ है भाइयों, फर्स्ट टाइमर। दो बच्चे इसके दिखाए हुए हैं। क्या नाम है बताएं खुद ही इसका। ਇਹਦਾ ਨਾਮ ਨੀਲੋ ਹੈ ਬੱਕਰੀ ਦਾ। ਨੀਲੋ ਬੱਕਰੀ ਦਾ ਨਾਮ ਹੈ ਤੇ ਇਹਦੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦਾ ਕੀ ਨਾਂ ਰੱਖਿਆ ਅੱਗੋਂ। ਲੇਲੀ ਦਾ ਨਾਮ ਤੋਤੀ ਹੈ, ਬੱਕਰੇ ਦਾ ਨਾਮ ਬਿੱਲੂ ਹੈ। बिल्लू बकरे का नाम जी माशाल्लाह। आज से 2 साल पहले या 1.5 साल पहले अल्हम्दुलिल्लाह जो है ना अल्लाह ताला की मदद से दुल्ले के घर के बाबे दुल्ले के घर का छेला लेके आए थे माशाल्लाह। जबरान भाई बहुत छेला था तो वो वैसे नजर खा गई, उसको क्या हुआ बच्चा नहीं, लेकिन अल्लाह ताला की मदद से मैं दुआ दे के जाता हूँ। इस बकरी के बच्चे इंशाल्लाह ताला आपको दिखाएंगे, आज भी दिखाए हैं फिर भी दिखाएंगे इंशाल्लाह ताला। मैं दुआ दे के जाना जबरान भाई अल्लाह दी जिंदगी बरकत करे बकरी दी ते ਤੁਹਾਡੇ नसीब च करे माशाल्लाह। अल्लाह ताला खैर करे भाईओ। हर बकरी ਨੂੰ ਇਦਾਂ ਦਾ ਸਿੰਘ, ਇਦਾਂ ਦਾ ਮੂੰਹ ਮੱਥਾ ਤੇ ਇੰਨਾ ਕੰਨ ਦੀ ਲੈਂਥ और चौड़ाई और इतनी माशाल्लाह बारीकी माशाल्लाह। पशम चेक करे और हर पॉइंट में माशाल्लाह बकरी पूरी है माशाल्लाह। 100/100 पॉइंट माशाल्लाह इस पट को मैं देता हूँ। ठीक है जबरान भाई बनो माशाल्लाह बकरी ने। ठीक माशाल्लाह भाइयों ये भी बकरी माशाल्लाह जबरान भाई की चेक करें तो और जरा बकरी ने माशाल्लाह। हाथ पैर बहुत माशाल्लाह अच्छी बकरी है। नागरी में कानों की लेंथ ज्यादा ही एक्स्ट्रा ही लेंथ है माशाल्लाह बकरी की ना। तो जबरान भाई ये किस वक्त बकरी है? ਇਹ ਬੱਕਰੀ ਨੂੰ 2 ਮਹੀਨੇ ਹੋ ਗਏ ਕ੍ਰਾਸ ਹੋਈ ਨੂੰ। अच्छा ਦੁੱਧ ਬਹੁਤ ਘਟਾ ਗਈ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਨਾਲੇ 100% ਕਨਫਰਮ नहीं करता। हाँ ਕਿਉਂਕਿ ਪਿਛਲੇ ਬੰਦੇ ਨੇ ਜਿਹਨੇ ਦੱਸੀ ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਜੀ 2 ਮਹੀਨੇ ਤਕਰੀਬਨ ਹੋਣ ਵਾਲੇ। ठीक हो गया। ਇਹਦਾ ਦੱਸਣਾ ਜਰਾ ਦੰਦ ਚੈੱਕ ਕਰਵਾਉਣਾ माशाल्लाह लवी है बकरी भाई। ਇਹ ਵੀ 100 ਅੱਗੇ ਸੂਈ ਹੈ अच्छा ਤੇ अच्छा 3 ਬੱਚੇ ਸੀ। माशाल्लाह भाई अभी जबरान भाई की लाल डब्बी बकरी जो माशाल्लाह सुप्रीम क्वालिटी बकरी है वो भी अभी इसी वीडियो में चेक करवाते हैं। ठीक है जबरान भाई ਤੁਹਾਡੇ शौक वाली जी बकरी दूसरी है वो ਤੇ ਆ ਕਾਲੀ ਬੱਕਰੀ ਇਹ ਵੀ ਸਾਰੀਆਂ जरा जल्दी जल्दी चेक करवा दो भाइयों। भाई ये भी माशाल्लाह जबरदस्त पॉइंट वाली बकरी है भाई के पास। लेकिन ये लाल डब्बी बकरी आपको इंशाल्लाह ताला चेक करवानी है। अल्हम्दुलिल्लाह दूध में, क्वालिटी में, बच्चे पालने में। ये जो पहले लाल डब्बी पट दिखाई है जो खीरी पट अभी दांत 2 दांत हो रही है ये इसी बकरी की है माशाल्लाह। देखें जरा बकरी माशाल्लाह भाइयों देखें माशाल्लाह। पशम में, बारीकी में, बच्चे देने में मैं इसको 100 ही पॉइंट देता हूँ इस बकरी को माशाल्लाह। मैं इस बकरी को कम से कम 2 से 3 साल 2 साल से बल्कि जानता हूँ मैं इस बकरी को माशाल्लाह। देखें जरा जबरान भाई बकरी निकल आई है ताड़ी माशाल्लाह। इंशाल्लाह अल्लाह दे शुक्र अल्लाह ताला दा अल्हम्दुलिल्लाह भाइयों। 3 से 4 बच्चे देने वाली बकरी है माशाल्लाह। और बारीकी में, नस्ल में, क्वालिटी में माशाल्लाह बहुत ही A+ पॉइंट वाली बकरी है। जबरान भाई केड़े बकरे को कराई जाए? ਇਹ ਅਕਸਮ ਗੁੱਜਰ ਹੈ ਇੱਕ ਦੋਸਤ ਹੈ ਆਪਣਾ ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਕਾਲਾ ਬੱਕਰਾ ਹੈ। बिल्कुल भाइयों मैंने वीडियो बनाई हुई है और अल्हम्दुलिल्लाह बकरे की काले की वो भी देखना कुछ आए। ਇੱਕ ਬੱਕਰੇ ਕ੍ਰਾਸ ਹੋਈ। मैं समझ गया वो काली ब्लैक बकरी जो इनके घर की है और ये बकरी एक ही बकरे से क्रॉस करवाई है। और जिस बकरे से क्रॉस करवाई है उस बकरे का उस घर का जो पिछले दिनों बच्चा बिका है काला डब्बा उसी घराने में कितने का बच्चा बिका है उसकी भी वीडियो बनाई हुई है। 5 ਲੱਖ ਰੁਪਏ ਦਾ 5 लाख रुपए का बिका है। 10-20 हजार रुपए का मेरे ख्याल 470 ਦਾ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸ ਪਈ ਸੀ ਬਾਕੀ ਅਸੀਂ। ਵਿੱਚ ਛੱਡੇ ਸੀਗੇ ਪੈਸੇ ਨਾ। अच्छा वैसे रहती सौदा पाइंदा ही होया सी। 5 ਲੱਖ ਸੌਦਾ ਹੋਇਆ। सही हो गया भाइयों। वो माशाल्लाह उस घराने से ये बकरी क्रॉस कराई है जबरान भाई ने। तो भाई जबरान भाई माड़ी तोड़े बकरी माशाल्लाह चेक करो भाई वो सुप्रीम क्वालिटी जबरदस्त पॉइंट वाली बकरी है माशाल्लाह। यहाँ ये जगह गीली है माशाल्लाह जबरान भाई की तो फिर भी माशाल्लाह बकरियां जो हैं देखिए माशाल्लाह सेटअप मैं जब भी आता हूँ इनको दुआ दे के जाता हूँ माशाल्लाह। सारा ही बड़ा ज़बरदस्त है इनका। A+ पॉइंट वाला माशाल्लाह सेटअप बनाया हुआ है इन्होंने माशाल्लाह। ठीक है भाइयों चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल का बटन दबा लें और नोटिफिकेशन पे प्रेस लाजमी कर लें। इंशाल्लाह ताला अच्छी से अच्छी वीडियो आपको इंशाल्लाह ताला मिला करेगी आगे। आपका मुखलिस प्यारा दोस्त आसिफ।